अगर आप भी जियो यूजर है तो ये वीडियो आपके लिए। तो जब तक ये डाउनलोड हो रहा है आप मेरे टेक मास्टर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नया ट्रिक सीखने के लिए। तो आपको जियो ऐप को ओपन करना है और नीचे जियो टोन पे क्लिक करके ऊपर नेम जियो टोन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका सिंपली से नाम सर्च करेंगे तो आपके नाम का रिंगटोन बन जाएगा। जैसे कि मैं आपको सुना के दिखाता हूँ, आप ये भी रिंगटोन सुन लीजिए। Thank you for calling Arpit. You call. सो गाइज इसी प्रकार से अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग तरीके से आपके नेम का रिंगटोन बन जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिए।